रात का वक्त था। टिंकू अपने रूम में अकेला था। बाहर हवा तेज चल रही थी। कौन है? वहाँ एक छोटी सी बिल्ली थी, पर उसकी आंखें चमक रही थी। मुझे तभी तोक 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 खिड़की पर आवाज आई। डर मत, मैं रास्ता भूल गई हूँ। आरिज ने खिड़की खोली और बिल्ली को अंदर आने दिया। आवाज डरावनी थी, पर सच में मदद मांग रही थी।